हेलो मिस्टर रंजन जी, आपके दोस्त का कॉल आ रहा है। रंजन भाई, आपके चाहने वाले बार बार फ़ोन कर रहे हैं, शायद कोई अर्जेंट बात करनी होगी किसी को आपसे। हेलो मिस्टर रंजन, प्लीज़ पिकअप द कॉल। आपका फ़ोन बहुत अधिक समय से बज रहा है जी। क्या पता किसी को कोई ख़ास बात करनी होगी, यानी कि अर्जेंट बात करनी होगी आपसे। हेलो मिस्टर रंजन, प्लीज़ पिकअप द कॉल। किसी ने